अंकल मुझे खांसी है, मैं क्या खाऊं क्या ना खाऊं, क्या करूं क्या ना करूं जिससे खांसी जड़ से ठीक हो जाए। बेटा, आयुर्वेद ऐसा कहता है कि खांसी जुकाम बलगम में शुगर और फैट वाला नहीं खाना खाना। जैसे कि ज्यादा चावल, ज्यादा आलू, ज्यादा दूध दही, ज्यादा फल और दुकान की चीजें, बिस्कुट, ब्रेड, रस, गज्जक, रेवड़िए खाएंगे तो इससे सारी नाक में, गले में, फेफड़ों में बलगम से जम जाएगी। तो उसमें बैक्टीरिया आगे चिपक जाएंगे, म्यूकस की फिल्म बन जाती है। इसके बदले में अगर हरी सब्जी खाएंगे, उसका काम है इसको खुरच खुरच के साफ करना, अंदर की झिल्लियों में की सफाई करना। तो हरी सब्जी तीनों टाइम खाओगे तो खांसी जुकाम बलगम पूरी सर्दी होगी नहीं। बाकी खिचड़ी दलिया दाल रोटी खाओ। उसके अलावा सुबह सुबह काफी देर तक घर पे योग भी करो और लंबी वॉक करो। दिन में जैसे मौसम खुलता है तो लंबी लंबी वॉक करके आओ, जिससे कि आगे से खांसी जुकाम बलगम होगी नहीं।